नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ लूपिहिस्ट कफ सिरप के बारे में। लूपिहिस्ट कफ सिरप जो होता है, ये लूपिहिन कंपनी का होता है। लूपिहिन कंपनी बहुत ही अच्छी है और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकता है। यह 100 ml में आता है। यह प्लास्टिक की बोतल में आता है। इसका टूटने का भी कोई दिक्कत नहीं होता है, क्योंकि यह प्लास्टिक की बोतल में आता है। लूपिहिस्ट कफ सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर 73 रुपीज़ का मिल सकता है। लूपिहिस्ट कफ सिरप आपको कफ सिरप हो, कफ हो, मलगम आता हो या किसी भी प्रकार की खांसी हो, यह उसमें आपको फ़ायदेमंद देता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल माई डॉक्टर को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। लूपिहिस्ट कफ सिरप जो होता है, ये कफ सिरप ड्राई कफ हो